दोस्तों ये टीवीएस वीगो का क्रैंक शाफ्ट है जिसका कनेक्टिंग रॉड आज हम चेंज करेंगे। इससे पहले 1 महीना पहले जस्ट इसको चेंज किया गया था। ठीक है, ये दोनों बेयरिंग भी चेंज हुई थी, तो बेयरिंग तो कुछ खास ख़राब नहीं है, लेकिन कनेक्टिंग में बहुत ज़्यादा प्ले हो चुका है। मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। और ये वीडियो देखने के बाद अपनी कमेंट ज़रूर एक कमेंट करके अपना राय दीजिएगा कि ऐसे लोगों के बारे में आप क्या कहते हैं। देखिए ये पिन जो इसके अंदर लगा होता है, ठीक है, यहाँ पर ये पिन उल्टा डाल दिया है, देख सकते हैं आप। ये जो सुराख है वो सुराख इस साइड होना चाहिए था यहाँ पर, क्योंकि ये जो ऊपर से प्लेट लगता है इसी से हो करके अंदर आयल जाता है, और जिससे हमारा क्रैंक अच्छे तरीके से चल पाता है। जब पिन को ही उल्टा डाल दिया तो अब देख सकते हैं कितना ज़्यादा प्ले हो गया, जबकि ओरोमा कंपनी का ये कनेक्टिंग रॉड है। ठीक है, और अगर अंदर की दिखाऊं मैं तो मैं इसको निकाल लेता हूं। तो फाइनली हमने इस क्रैंक से पिन को बाहर निकाला, तो आप देख सकते हैं कितने बुरी तरीके से सीज हो चुका है। ठीक है, और एक बात और, जहां पर घिस करके पिन को डाला जाता है तो आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा घिसाई कर दी है और हद होती है। इस तरीके से काम किया जाता है। आप लोग क्या कहते हैं इस पर कमेंट ज़रूर करना। ठीक है, और वीडियो को एक लाइक।